Hello friends, welcome all to my new video. Friends, our today's video is on the third unit of Nightingale and the Rose. So friends, as you know that this particular chapter, Nightingale and the Rose, is composed by Oscar Wilde, a famous Irish short story writer, or the person who belongs to Ireland is known as Irish. Okay, so तमें जानिछ कि ये जो विषयटी नाइटिंगेल एंड द रोज एटा जने आयरलैंड रो लेखकंक द्वारा लिखित हेछि जो थरे कि हमें प्रथम दुईटा वीडियो रे फर्स्ट यूनिट आ सेकंड यूनिट डिस्कशन करिथलु जो थरे हमें देखिथलु गोटे बॉय जे कि फिलॉसफी क्लास रो अछि फिलॉसफी स्टडी से करूछि एंड ही वाज in love with a professor's daughter, and the professor's daughter demanded him for a red rose, but the boy could not get the red rose and he became very much sad. Okay, and his sadness was witnessed by a nightingale who was completely moved by the boy's sadness and decided to bring a flower, red rose, for the boy. तो आम पूर्व वीडियो रे दुईटा यूनिट रे आम डिस्कशन करिथलु कि केमिति से बालकटी गोटे झीर प्रेम रे पड़ी एंड से झील ताकू डिमांड करुछि कि गोटे नाली गोलाप फूलर डिमांड करुछि एंड से पिलाटी नाली गोलाप फूल कोठी पाउ नाही एंड से कांदीबा को बसी जाउछि लॉन रे एंड तार से अवस्था को देखि कि नाइटिंगेल से बहु मात्रा रे प्रभावित होउछि एंड से पिलाटू को गोटे फूल आनिकी दबा पई मनस्थ करुछि एंड से विभिन्न गोलाप गछ पाखक जाइकी रिक्वेस्ट करुछि कि फूलटीए दबा पाई बट समस्ते मना करुछंती शेष रे गोटे गोलाप गछ पाखरे पहुंचुछि जे कहउछि नाइटिंगेल को कि तू निजे ही तोर हृदय रक्त दान करिकी तू गोलाप फूलटे को तैयारी करि पारिबु। तो एई पर्यंत हमें सेकंड यूनिट रे डिस्कशन करिथलु। आज रो वर्तमान जो थर्ड यूनिट अछि थर्ड यूनिट रे हमें देखिबा केमिति नाइटिंगेल निजर लाइफ को सैक्रिफाइस करिवा पई रेडी हे जाउछि एंड से जाउछि गछ पाखरे जाउछि निज हृदय को गछर गोलाप गछर कंटारे फुटेकी से केमिति रक्तटी दान करूछि एंड केमिति से फूलटी तैयारी करूछि एटा हमें देखि परिबा। हियर इन दिस पर्टिकुलर यूनिट थर्ड वी विल डिस्कस अबाउट द सैक्रिफाइस ऑफ द बर्ड towards the love of boy. पिलार प्रेम को पिलार भल पाइबा को सफल्य करिवा पाई केमिति नाइटिंगेल जे छोटी बर्ड टे निजर लाइफ को सैक्रिफाइस करूछि निजर लाइफ को से दान दे देउछि सेटा हमें आज थर्ड यूनिट रे डिस्कशन करिबा। थर्ड यूनिट रो टेक्स्ट को जिबा पूर्व हमें देखिबा थर्ड यूनिट रो वार्म अप रे कोन वर्णना अछि। यूनिट 3 वार्म अप। The nightingale came near the young student and promised to bring him a rose, but she wanted an assurance from him in return. Read the following unit of the story and note what she expected from him. तो नाइटिंगेल जेतेबेले गछ सहित कथावार्ता हेकी आसी जाउछि एंड से आसिकी बालक पाखरे पहुंचुछि जे कि लॉन रे पड़ीकी सेमती कांदु थाए एंड ताकू से प्रॉमिस करूछि कि मु निश्चय तो पई गोटे गोलाप फूलटी आनिकी देबी। ताहार प्रतिबदल रे से किछि डिमांड करूछि से नाइटिंगेल से बालक को प्रति उत्तर किछि देवा पई कहूछि। तो देखिबा एइथिरे से कोन मागुछि यूनिट रे हमें देखिबा नाइटिंगेल से बालक को कोन प्रॉमिस करूछि एंड केमिति से स्टोरीटा डेवलप होछि। ओके एंड द स्टोरी एंड नोट व्हाट शी एक्सपेक्टेड फ्रॉम हिम। देखिबा नाइटिंगेल से पिला ठारू कोन प्रॉमिस मागुछि जहार प्रतिबदल रे से ताकू आनिकी गोलाप फूलटीए देबो। तापरे नाइटिंगेल केमिति निज जीवन को उत्सर्ग करूछि से बालक पई बालकर भल पाइबाट को साफल्य करिवा पई से केमिति ता जीवन को उत्सर्ग करूछि सेटा भी हमें स्टोरी डेवलप होथबा हमें देखिबा। तो वर्तमान हमें थर्ड यूनिट रो टेक्स्ट को जीवा टेक्स्ट रो देखिबा को प्रकार स्टोरी टी डेवलप होउछि। यूनिट 3 द टेक्स्ट। The young student was still laying on the grass where she had left him, and the tears were not yet dry in his beautiful eyes.
तो फ्रेंड्स ये थर्ड यूनिट टेक्स्ट अच्छी कि जिते बड़े नाइटिंगेल रिटर्न कला निजर बसा को ओक ट्री रे एंड से देखिला कि से बालकटी सेमिति से घास रे निज मुह को पोतिकी कांदुछि जोते बेले नाइटिंगेल ताकू छाड़ी की जाइथिला जेमिति कांदुथला सेमिति कांदुछि एंड ता चेहरा रु लुहटी सुखी नाही ता आखिरु लुहटी सुखी नाही बी हैप्पी क्राइड द नाइटिंगेल बी हैप्पी you shall have your red rose I will build it out of music by moonlight and stain it with my own heart's blood all that I ask of you in return is that you will be a true lover for love is wiser than philosophy though he is wise and mightier than power though he is mighty flame colored are his wings and colored like flame is his body his lips are sweet as honey and his breath is like frankincense तो नाइटिंगेल पिला को से अवस्था रे जतरा देखिला से पिला को कहिला बी हैप्पी क्राइड द नाइटिंगेल नाइटिंगेल चित्कार करी की कहिला एबे तू खुशी हेई जा काहे कि ना मो निजे तो पई रेड गोलाप फुलटी आनी की देबी नाली गोलाप फुलटी मु तो पई निजे आनी की देबी एंड सेटा को मु निजे निजर हृदय रक्त दे की तैयारी करी तो पाए बट मु तते गोटे जिनिस पचारुछि तो मते गोटे जिनिस प्रति उत्तर दरकार मु निज हृदय रक्त दान करी तो पाए नाली गोलाप फुलटी तैयारी करी आनीबी सत किंतु मते तू प्रति बदल गोटे जिनिस दबु बोली कह कौन तो नाइटिंगेल कहिला आई वांट यू टू बी ए ट्रू लवर तू केबे भी निजर प्रियतमा को निजर बिलावेड को केबे धोखा दबु नाही ता प्रति तू गोटे सचोट प्रेमिक हेकी रहिबु एई प्रतिश्रुतिता तू मते दे मु निश्चय तो पई फुलटी आनिकी देबी जदि बा नाइटिंगेल कहिला तू ज्ञानी अटू ओके लवटा भल पाइबाटा फिलॉसफी ठारू बहुत ऊर्ध्वरे अटे जदि बा तू फिलॉसफी रो सब पाठ पढिछु ओके लव इज ए पावर दो यू आर माइटी जदि बा तू शक्तिशाली अटू किंतु प्रेम रे गोटे शक्ति अटे ओके एंड प्रेमर रंग होछि प्रेमर जो विंग होछि मीन्स तार जो आमे कहि परिबा डेणा कहि परिबा प्रेमर डेणा होछि फ्लेम लाइक कलर मीन्स नियार कलर जो प्रकार नाली सेही प्रकार कलर होछि प्रेमर कलर अटे एंड कलर लाइक फ्लेम इज हिज बॉडी प्रेमर जो शरीर अटे एटा फ्लेम कलर अटे एंड हिज लिप्स आर स्वीट एज हनी ओके एंड प्रेमर जो लिप्स अटे एटा कौन अटे हनी सदृश अटे एंड हिज ब्रीथ इज लाइक फ्रैंकिंसन ओके flame color are his wings and color like flame is his body his lips are sweet as honey and his breath is like frankincense कहले कि प्रेम रो जो ओठटी अटे सेटा हनी ठारू मधुर अटे महु ठारू आहुरी मधुर अटे एंड तार ब्रीथ तार निश्वास तार श्वास क्रिया तो आहुरी फ्रैंकिनसेन ठारू आहुरी सुबासित अटे फ्रैंकिनसेन आमे कहि परिबा गोटे सुबासित होउथिबा परफ्यूम को कहा जाए फ्रैंकिनसन एंड एठी नाइटिंगेल प्रेम विषय वर्णना करुछि जोटा कि से पिला को प्रति उत्तर मागुछि कि मु तोर प्रेमर सफलता पाई मु निजे तोते फुलटी आनी की देबी किंतु तू प्रति उत्तर मते सच्चोट प्रेमिक हेई कि रहिबु बोली एटा मते प्रतिज्ञा कर मु निश्चित तोते सहाय्य करिबी द स्टूडेंट लुक्ड अप फ्रॉम द ग्रास एंड लिसन बट ही कुड नॉट अंडरस्टैंड व्हाट द नाइटिंगेल वाज सेइंग टू हिम for he only knew the things that are written down in books तो बालकटी कौन कला नाइटिंगेल सब कथा सुनिला बट से किछि बुझी पारलानी आराम से घासरे पड़थिबा अवस्था उठिला ओके से बुझी पारलानी काहे कि से किछि बुझी पारलानी काहे कि ना से जहा केवल बही रे लिखाई छि पुस्तक रे लिखाई छि से सेही लेखाटू की बुझी पारे नाइटिंगेल जो फिलॉसॉफिकल कथा सब कहूथला ओके सेटा बालकर मुंडरे किछि पशु नथिला बट द ओक ट्री अंडरस्टूड एंड फेल्ट सैड for he was very fond of the little nightingale who had built her nest in his branches ओके किंतु नाइटिंगेल रो कथाटिए ओक ट्री सब बुझी पड़थला ओक गछ बुझी पड़थला ओके कहीं कि ना
ओक ट्री जोटा अच्छी से नाइटिंगेल को बहुत स्नेह करुला, बहुत आदर करुला। ओके, जार डाल रे नाइटिंगेल टी बसा करी रहुला। ओके, एंड से चुपचाप कौन कहला सबू शुणुला, नाइटिंगेल कथा शुणुला एंड सबू बुझीगला से। ओके, से नाइटिंगेल को रिक्वेस्ट कला, देखिए कौन रिक्वेस्ट कला, सिंग मी वन लास्ट सॉन्ग ही विस्पर्ड, आई शैल फील वेरी लोनली व्हेन यू आर गॉन। से नाइटिंगेल को रिक्वेस्ट कला, मो पाई गोटे शेष गीतटीए गान करिकी सुनै दे, कहीं तू जिते चली जीवु, जीवन हारिबा तू जाऊछु मु जानी, तू जिते चली जीवु मु बहुत एकुटिया फील करी, तोर अनुपस्थिति को मु बहुत झुरी हेबी, तू मो पाई गोटे शेष गीतटीए गाई दे। So the nightingale sang to the oak tree and her voice was like water bubbling from a silver jar. नाइटिंगेल कौन कला, रिक्वेस्ट रखिला, ओक ट्री रो रिक्वेस्ट रखिकी तापे गोटे मधुर संगीत गान करी सुनीला। एंड तार जो कंठरू नाइटिंगेल रो जो कंठरू जो स्वरटी बाहरुला, ओके, एंड सेटा सते जेमिति लागुथिला सिल्वर जार रु, सिल्वर कलर सिल्वर रो मग रु जेमिति पानी उछुली पड़ुथिवारु जेमिति साउंड आसे, सेही प्रकार साउंड से बबलिंग साउंड आसुथिला। दैट मीन्स एठी तार स्वीट सॉन्ग रे से ताकू गीत गान करिकी सुनेला। When she had finished her song, the student got up and pulled a notebook and a lead pencil out of his pocket. जेते बड़े नाइटिंगेल संगीत सरीगला, से कौन कला, बालकटी निज शोइथिबा स्थानरू घासरे बसिथिबा स्थानरू से उठिला एंड निज बैग रु गोटे खाता और पेंसिल बाहर करिकी किछि लेखिबाकू लागिला, नाइटिंगेल विषय रे किछि लेखिबाकू लागिला। ओके, she has form, he said to himself as he walked away through the garden, but has she got feeling? I'm afraid not. In fact, she is like most artists. She is all style without sincerity. She would not sacrifice herself for others. She thinks merely of music. Still, it must be admitted that she has some beautiful notes in her voice. What a pity it is. Okay, तो ये बालकटी जिते बड़े नाइटिंगेल गीत सरीगला उठिला, उठिकी गोटे खाता बाहर कला, नोट बाहर कला, से लेखिबाकू लागिला। कौन लेखिबाकू लागिला, she has a form, नाइटिंगेल रो गोटे फॉर्म अच्छी, तार शरीर सीना अच्छी किंतु हृदय नहीं। ओके, and she has a form but has she got feelings? से कहबाकू लागिला नाइटिंगेल रो शरीर अटे सत किंतु तार हृदय नहीं, नाइटिंगेल गोटे हृदयहीन अटे। एटा बालकटी नाइटिंगेल विषय रे टिप्पणी लेखुछि निज खातारे। अन्य कलाकार परी तार स्टाइल अच्छी किंतु आंतरिकता नहीं। ओके, आई एम अफ्रेड नॉट, इन फैक्ट शी इज लाइक मोस्ट आर्टिस्ट, शी इज ऑल स्टाइल विदाउट सिंसियरिटी। दैट मीन्स से कहूछि ता मध्य कला अटे, ता मध्य आर्टिस्टिक क्वालिटी अटे, बट सेटा सिंसियरिटी नाही, आंतरिकता किछि नाही, सेथिरे कोनोसी लॉयल्टी ता भितरे नाही। शी वुड नॉट सैक्रिफाइस हरसेल्फ, से केबे भी निजर जीवन को अन्य मानक पई त्याग करि परिबो नाही, अन्य मानक पई केबे सैक्रिफाइस करि परिबो नाही, काहे किना से होछि गोटे सेल्फिश बर्ड। से सबु बड़े निज विषय रे आ संगीत विषय रे भाबु थाए। बट मु एटा गोटे जिनस मानिबी कि शी हैज ए ब्यूटीफुल नोट्स इन हर वॉइस, किंतु एटा गोटे जिनस मानिबाकू पड़िबो कि तार गोटे सुंदर वॉइस टी अछि, एथिरे कोनोसी द्विधा नाही। व्हाट ए पिटी इट इज that they do not mean anything or do any practical good। तथापि गोटे कथा स्वीकार करने को पड़िबो कि नाइटिंगेल रो गोटे मधुर स्वर अटे, किंतु ए गीतर अर्थ किछि नाही, कायना एथिरे वास्तवता ही किछि नाही। बट जो एठी पिलाटी कहूछि तार मधुर स्वर अटी, एटा तुम मानुछि, किंतु से जो स्वर रे मधुर स्वर रे जो संगीत गान करूछि, से संगीतर कोनोसी प्रैक्टिकलिटी नाही, से संगीतर कोनोसी वास्तविकता सहित कनेक्शन नाही बोली ए पिलाटी निज खातारे पेन डाउन कला। And he went into his room and lay down on his little wooden bed and began to think of his love, and after a time he fell asleep।
तापर छात्रटी कौन कला पिलाटी कौन कला निज रूम को पळेला एतिक लिखिला परे से निज रूम को पळेला निज कोठरी को जाईकी छोट काठ खटरे से सोई पड़िला एंड सोइला अवस्था रे से निजर प्रियतमा कथा चिंता करू करू ताकू निदटिए लागी गला। तो ये आम देखिलु कि नाइटिंगेल पूर्ण भाव में प्रस्तुत हो जाइए से बालक ठारू विदाय नहीं कि जाउछि एंड जोठी से बसा बांधी थिला ओक ट्री रे सेठी भी से विदाय नहीं कि जाउछि एंड से पूर्ण भाव में मानसिक भाव में प्रस्तुत हो जाउछि कि निज जीवन को उत्सर्ग करिजिवो काहे कि ना दुई जन प्रेमी जुगल को मिसेइबा पई से निजको उत्सर्ग करिया पई निज जीवन को सैक्रिफाइस करिया पई आगभर हेई अछि। तो बर्तमान ये जो जिनस आम डिस्कशन कलु यहाँ सब 3rd यूनिट रे थिला 4th यूनिट रे नेक्स्ट वीडियो आम देखा केमिति से निजर हृदयर रक्तटी को दान करुछि एंड निज जीवनटा को से हरौछि।